गाइस यार क्या ही दिन आ गए भाई, हमारे पास इतनी महंगी महंगी रोल्स रॉयस जैसी गाड़ियां हुआ करती थी, बट यार आज हमें इस खटारा सी गाड़ी को लेकर घूमना पड़ रहा है। यार एक सेकंड गाइस, मेरे को देखो क्या दिखा भाई, गोल्डन कलर का कंटेनर एंड भाई इस पे तो महिंद्रा का लोगो भी छपा हुआ है। इसका मतलब यार इसमें ना कोई इंडियन गाड़ी है जो कि यार लॉस एंटोस के अंदर किसी अमीर बंदे ने इम्पोर्ट करवाई है। भाई एक काम करते हैं, हम लोग ने इसको फटाफट से हाईजैक करने वाले हैं। यार ये ट्रक ड्राइवर तो भाई रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। ओके गाइस, तो हम लोगों ने यार इस कंटेनर को ना रोक लिया भाई, फटाफट से ना इस ट्रक के अंदर बैठते हैं भाई, इसको कहीं साइड में लेकर चलते हैं। और लेटर हम लोगों ने इस कंटेनर को साइड में लगा दिया भाई, जल्दी से ना पीछे चलकर इस कंटेनर को खोलते हैं। एंड गाइस अगर आपको भी महिंद्रा की गाड़ियां पसंद है तो यार इस वीडियो को लाइक करके चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर दो। गाइस इसके अंदर से तो एक महिंद्रा थार निकली है जो कि यार काफी तगड़ा लुक दे रही है भाई। जिसको भी गाड़ी पसंद आ रही है वो कमेंट में ये वाली इमोजी को ड्रॉप कर दो।